الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وحزب الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وهو يتولى الصالحين، صدق الله العلي العظيم. ایک بار عقیدت و محبت کے ساتھ آپ تمام حضرات درود شریف کا ورد کر لیں. اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد معد الجود والكرم وعلى آله واصحابه وبارک وسلم. سب سے پہلے آپ تمام حضرات کا اس بات پر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات عرص امجدی میں بہت سی پابندیوں کے باوجود تشریف لائے اور خطرات ہماری طرح خود آپ نے مول لیے. بہرحال اللہ تعالی ہم سب کا حافظ و ناصر ہے. رفیقان ملت، عزیزان گرامی، عرص کی شاندار، جاندار، ایمان افروز، کفر سوز تقاریر آپ نے سماعت فرما لی. میں دو ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. حضور صدر الشریعہ، علم دین سے ایسا شغف رکھتے تھے کہ اس زمانے میں پڑھنے لکھنے کے لیے روشنی ان کے پڑھنے کے زمانے میں نہیں تھی. بس رات کو جو روشنی ہوتی یا تو لالٹین کے ذریعے یا چراغ کے ذریعے. میں نے بھی اپنی زمانے طالب علمی کی راتوں کا زیادہ تر حصہ مسجد کے چراغ میں ہی گزارا ہے، اور اسی میں مطالعہ کرتا تھا، اور اسی میں میں جو کچھ بحث و تکرار وغیرہ ہوئی اسی روشنی میں کرتا تھا. صدر الشریعہ کا زمانہ اس سے بھی زیادہ اس معاملے میں جو ہمارا زمانہ تھا وہ اس سے بھی بہت آگے. مگر حضرت صدر الشریعہ علی رحمہ خود فرماتے ہیں کہ میری آنکھیں اس لیے کمزور ہو گئیں کہ میں غریب تھا، میرے پاس چراغ کا بھی بہت تھوڑا سا پیسہ رہتا، تو میں چاندنی راتوں میں چاندنی ہی میں مطالعہ کرتا اور تحصیل علم کرتا. یہ بھی آپ نے فرمایا کہ اکثر ایسا ہوتا جونپور میں کہ ایک مٹھی چنا کھا کر بھگو دیتے پانی میں، اور اسی کو کھا کر ہم 24 گھنٹہ رہتے تھے. اس طرح سے وقت گزارا. تو اللہ تعالیٰ نے علم، عرفان، زہد و تقویٰ کا ان کو حمالہ بنایا. حضور صدر الشریعہ کا واقعہ خود میں نے کئی بار حضور سرکار حافظ ملت سے سماعت کیا، اور فرمایا حافظ ملت نے کہ حضرت فرما رہے تھے کہ پڑھنے کے زمانے میں میں ہمارے مدرسہ حنفیہ جو جس میں حضرت مولانا ہدایت اللہ صاحب ارشد تلمیذ حضرت علامہ فضل حق خیر آبادی ان کی خدمت میں درس و تدریس کے لیے حاضر رہتا. وہ بڑے زاہد
صوفی مزاج اور صاحب تقویٰ تھے. ان کا حکم تھا کہ تم لوگ حضرت سرکار آتی سے مل لیا کرو. بالکل ایک دیوار حائل تھی مدرسۂ حنفیہ اور خانقاہ رشیدیہ کے بیچ. اس لیے فرماتے ہیں کہ میں تو روزانہ حاضری دیتا تھا. ایک مرتبہ کچھ مشکل مقامات کتابوں میں آ گئے اور اس کی وجہ سے 3 یا 4 روز مجھے حاضری کا موقع نہ ملا. فرماتے ہیں کہ جب پہلی حاضری کے لیے میں ان کی خدمت میں پہنچا تو سلام کیا, جواب ملا, فرمایا کیا نام ہے, میں نے کہا امجد علی, تو فرمانے لگے کہ نہیں, آج سے تمہارا نام مخلص ہے. آج سے تمہارا نام مخلص ہے. تو مخلص کا معنی وہی لوگ خوب اچھی طرح جانتے ہیں کہ وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین حنفاء کی تفسیر کی گہرائی میں پہنچے ہوں, یہ سمجھ سکتے. تو وہ مخلص, مگر جب ہماری پڑھائی میں کچھ مشکل دن آئے تو 3 یا 4 روز تک میں حاضر نہ ہوا. اس کے بعد میں جیسے ہی حاضر ہوا سلام کیا, جواب دیتے ہوئے یہ جملہ فرمایا, مخلص یہ پتہ ہے نا کہ باب افعال کی ایک خاصیت سلب ماخذ بھی ہے. سبحان اللہ. یہ فرماتے ہیں حافظ ملت کہ یہ واقعہ خود حضرت نے ہم لوگوں سے اپنا سنایا. بڑے مسائل تھے. ایک بار اپنی فراغت کے بعد جب میں کچھ خاص کتابیں جو درسگاہوں میں نہیں ہوتی ہیں تو اس وقت جانے لگے حضرت بلرام پور. میں نے کہا حضرت ذرا طبیعت آپ کی ڈھیلی ہے, اکیلے آپ تشریف لے جائیں گے, چلو تم بھی. میں بھی ہو گیا ساتھ. پھر بلرام پور سے جونپور جانا ہوا. جونپور میں نواب صاحب کے یہاں, نواب صاحب ایک جلسہ 10 محرم کو کراتے تھے اور میرے استاد جلیل حضرت حافظ ملت علی رحمہ کو وہ ضرور بلاتے تھے. پھر اب یہ اٹالہ مسجد میں بڑا زوردار پروگرام ہوتا تھا. یہ مسجد تو اس کے سامنے بہت چھوٹی ہے اور وہ اس سے بھی دور تک تھی اور ایسے بھی دور دور ہے اب بھی. تو وہاں جلسہ ہو رہا تھا, ہم لوگ اس میں پہنچے. حضرت شفیق جونپوری اس وقت تقریر فرما رہے تھے. تقریر کے بعد وہ جیسے ہی اپنی تقریر سے فارغ ہوئے, میں نے مصافحہ کیا, انہوں نے کچھ پوچھا نہیں, دھیان نہ دیا. پھر حضرت نے فرمایا کہ اب تم تقریر کرو. میں نے تقریر واقعات بعد شہادت پر کر دی اور اس میں کچھ نکات بھی پیش کیے اور تقریر کر کے میں اسٹیج سے اترا اور مسجد کے گنبد کے نیچے بیٹھ گیا. حضرت مولانا شفیق جونپوری علی رحمہ
हजरत सदुशरिया के शरिया के शागिर्दों में थी। उन्होंने जब मैं बैठा थोड़ी देर के बाद वो भी तशरीफ़ लाए और हजरत की तकरीर जारी थी, हुजूर हाफिज़ मिल्लत थी। वो मुझसे पूछने लगे कि आप यहाँ कैसे आए। मैंने कहा कि हुजूर हाफिज़ मिल्लत के साथ आया हूँ। अच्छा, कहाँ से? मुबारकपुर से। क्या, हाँ, क्या करते हैं वहाँ? मैंने कहा पढ़ता हूँ। क्या पढ़ते हैं? मैंने कहा शम्से बाज़िगा पढ़ता हूँ। क्या तकरीर आपने बहुत शानदार की। शम्से बाज़िगा पढ़ने के ज़माने में ऐसी तकरीर तो और कोई नहीं कर सकता। फिर जलसा ख़त्म हुआ तो हुजूर हाफिज़ मिल्लत भी वहाँ आ गए और शफीक जौनपुरी साहब फरमाने लगे कि ये इन्होंने बड़ी ज़ोरदार तकरीर की, मुझे तो बहुत पसंद आई। तो वो हुजूर हाफिज़ मिल्लत फरमाए, आपने इनको पहचाना कि नहीं? अरे ये हमारे हजरत के साहिबजादे हैं। तो कहा अच्छा, यही वजह है। सुभान अल्लाह, लोग सदरुशरिया की एक नस्बत को भी ये समझते थे कि यहाँ पर कुछ इल्म का ख़जाना होना चाहिए। ये सदरुशरिया अली राम इश्क़े रसूल में ऐसे बेमिसाल थे कि हज में जब अपने उस आखिरी सफ़र हज में जा रहे थे जिसमें आप बम्बई में दुनिया से कूच फरमा गए, तो उस सफ़र में तो जो हालत थी वो थी, खुद घर में एतिकाफ में जाने से पहले भी वो बस एक शेर पढ़ते थे जिसका हमको एक मिसरा याद रह गया। अब तो हो गए पता नहीं 75 साल या कितने साल, तो इतना साल गुज़र जाने के बाद अब जैसा याद है वही कि मरिज तो शौकन वो मुत तो हिजरन फ़कैफ अश्कू इलैक शिकवा। ये मिसरा और इसके बाद का एक मिसरा पढ़ते पूरी दाढ़ी शरीफ तर बतर और आंसू दाढ़ी शरीफ से गिरने शुरू हो जाते। ये कैफियत आपकी थी। उस वक्त किसी से नात पढ़वाते और उस वक्त भी आपकी ऐसे ही हालत होती। एक मर्तबा रमज़ान मुबारक में हाफिज़ मिल्लत के हुक्म से बहरुल्लूम मुफ्ती अब्दुल मन्नान मुबारकपुरी अलैहि रहमतु व रिज़वान ये आए, बिल्कुल उन्फ़ुआन शबाब में थे मुफ्ती साहब और एक साल पहले फारिग हुए थे। फरमाया ये अब्दुल मन्नान बहुत होनहार तालिब इल्म रहे हैं और अब ये बहुत बाकायदा मुदर्रिस हैं तुलसीपुर में या कहाँ, तो हुजूर मैं इनको अपने साथ लाया। बहुत अरसा गुज़र गया ये बात सोचते सोचते, कुछ हजरत के कवाइफ़ो हालात खुद हजरत की ज़ुबान से लिखे जाएं। इनको मैं छोड़ के जाऊँगा, हुजूर लिखवा दें। फरमाया मेरे पास है क्या और मेरी ज़िंदगी में है क्या जो लिखा जाए, जो भी है या नहीं है वही लिखवाएं। हाफिज़ मिल्लत भी बिल्कुल तुल गए। फरमाया अच्छा ठीक है अब्दुल मन्नान, यहीं रहो, खाने पीने का इंतज़ाम जो हम मेरा होता है वही तुम्हारा होगा, मेरे साथ खाया पिया करो। तो वो रमज़ान से पहले आए थे
रमज़ान की कई तारीखें गुज़र गईं, काम शुरू ना हुआ। फिर उसके बाद शुरू किया, चला काम। थोड़ी देर लिखवाते और वो लिखते। मुफ्ती अब्दुल मन्नान साहब फरमाते हैं कि जब रमज़ान की 20 तारीख आई, फरमाया मौलवी अब्दुल मन्नान अब तुम मुबारकपुर वापस जाना चाहते हो तो जाओ, क्योंकि अब मैं एतिकाफ में जा रहा हूँ, मस्जिद में दुनिया की बात मैं नहीं कर सकता। तो वो कहते हैं कि मैं रुक गया। फिर भी एक रात 2:30 बजे मेरी आँख खुली तो इल्लल्लाह इल्लल्लाह की आवाज़ मेरे कान में आई। मैं गौर करने लगा कि इतनी रात को कौन इल्लल्लाह कर रहा है, किधर है। तो मुझे अपनी चारपाई के नीचे से आवाज़ आई, तो मैंने चारपाई के नीचे झांका तो उसमें भी आवाज़ नहीं, कोई नहीं। फिर दाएं, फिर बाएं, कभी ऊपर कभी से मती। या अल्लाह, मैं हैरत में पड़ गया कि ये आवाज़ आ रही है किधर से। तो बहुत देर गौर करने के बाद ख्याल आया मुझको कि चलो मस्जिद में देखें। तो मस्जिद में पहुंचा, दरवाज़ा भेड़ा हुआ था, खोला मैंने, और जैसे ही खोला तो मैंने हजरत को देखा कि वो ज़रबे जहरी में मसरूफ़ थे। तो ख़ुद मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि इससे मुझको ये मालूम हो गया कि हजरत को तसव्वुफ़ में ऐसा उबूर हासिल था कि उस आपकी आवाज़ ज़िक्र इलाही में चौतरफा जाती थी। ये इतना ये कैफियत थी। फिर अब हुजूर हाफिज़ मिल्लत अली रहमा ने यहाँ उर्स ही में अपनी तकरीर में फरमाया कि हजरत सदर शरिया जब हम लोगों को अजमेर शरीफ पढ़ाते थे तो हमारे एक साथी थे मौलाना मोहम्मद सिद्दीक साहब खैराबादी रंगीले शाह। हमेशा वो गेरुआ कुर्ता, गेरुआ तहमद और गेरुआ टोपी या गेरुआ इमामा यही अपने सर पर रखते थे, बदन पर रखते थे। सदर शरिया ने कभी इस बारे में उनसे कोई बात ही ना कि तुम ये लिबास क्यों पहनते हो। ठीक है, उनका ज़ौक तसव्वुफ़ की तरफ बहुत ज़्यादा था। एक बार उन्होंने हजरत से छुट्टी ली चंद दिनों की कि हुजूर मैं ख्वाजा साहब के चिल्ला पर चिल्ला करने जा रहा हूँ। तो वो वहाँ पर चिल्ला कर रहे थे। 2 रोज़ या 3 रोज़ के बाद ये इत्तला आई कि उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो फरमाते हैं कि मुझे सदर शरिया ने साथ में लिया और साथ में लेकर फरमाया कि मौलवी सिद्दीक़ की तबीयत ख़राब है, वो चिल्ले शरीफ पर हैं, चलो इयादत कर ली जाए। तो हजरत सदर शरिया
मुझे लेकर आपसे मिल्लत फरमा रहे हैं, मुझे लेकर वहाँ पहुँचे। और चिल्ले शरीफ की चौखट पर बैठ गई। फरमाया, मौलवी सिद्दीक इधर आओ। आए, तुम जिक्र कैसे करते हो ये बताओ। तो उन्होंने कहा, मैं ऐसे ऐसे अपना गर्दन उर्दन घुमा के सब बताया, ऐसे जिक्र करता हूँ। कहा, ये तुम्हारी बीमारी इसी वजह से, ये गलत तरीक़ा है, सही तरीक़ा ये है। फिर उनको सर पकड़ पकड़ के घुमा घुमा कर वो उनसे मशक कराई। दो रोज के बाद वो पढ़ने के लिए चिल्ले में से आया करते थे पैदल। वहाँ हजरते ख्वाजे करीब नवाज के क़ुर्ब में जो अकबरी मस्जिद के अंदर मदरसा मुईनिया है, उसमें पढ़ाने आते थे। तो वो बिल्कुल ठीक हो गए, ना कोई दवा ना दारू। हाफ़िज़े मिल्लत फरमाते हैं कि तसव्वुफ़ की गिरहें हुजूर सद्दुशरिया खोलती थी और उनको इस पर बहुत उबूर था। ना उनकी नब्ज देखी, हालांकि अकीम थे। सद्दुशरिया बहुत माहिर तबीब थे, हकीम, मगर ना उनकी नब्ज देखी ना कुछ। बल्कि फरमाया कि तुम जिक्र इलाही किस तरह से गर्दन ज़र्ब मारते हो ये बताओ। तो वो खुद से पूछा, खुद उसका तरीक़ा बताया और ठीक हो गए। फरमा रहे थे हाफ़िज़े मिल्लत के वो ऐसे बीमार थे कि चिल्ले शरीफ में जिस जगह वो थे वहाँ से चौखट तक आने में उनको बच्चों की तरह घिसट करके आना पड़ा, इतने कमज़ोर हो गए थे। मगर दो रोज़ में उनकी ताकत बहाल हो गई। बहरहाल, मैंने ज़्यादा बातें कर ली, अब मैं एक बात, इसलिए कि रमज़ान मुबारक के अखीर में जो रुयते हिलाल का मसला आया था उस पर पूरी तफसीलात आप हजरत अल्लामा मुफ्ती शमशाद साहब से समाअत कर चुके, और उसी तरह हजरत मौलाना मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब से। भाई, हम लोग किताबों के ताबे हैं, हम लोग ना मुज्तहिद हैं ना अरबाब तसहीह व तनक़ीह में हैं। हम को इतनी ज़िम्मेदारी दी गई है कि जब कोई ना मसला आए तो मिलजुल करके उसको तुम लोग इस्तिंबात करो, नज़ीरों में उसको तलाश करो कि कोई नज़ीर इसके लिए मिलती है कि नहीं। बहरहाल, अब किसी को अगर ये शौक़ पैदा हो गया कि हम ही सब कुछ हैं, तो फिर अब बताइए कि एक तो हमने जो शहादत कबूल की इस वजह से नहीं कि मतला साफ था। उस रोज़ असर का वक्त आने से पहले बारिश हुई, असर के वक्त में धूप हो गई, थोड़ी देर के बाद फिर बादल छा गया, आफ्ताब नज़र नहीं आ रहा था। समझ में आई बात? उफक इतना साफ था कि आफ्ताब नज़र नहीं आ रहा था। समझ में आई बात? अब इसके बाद अगर कोई मौलवी मेरे सामने आकर इस बात की शहादत दे
कि उसने 15 मिनट 20 मिनट पहले उफक पर आफ्ताब देखा है, कसम खा के मस्जिद में वो जिक्र करे कि उसने आफ्ताब देखा। अगर उफक साफ होता तो आफ्ताब नहीं नजर आता है। अब बदली अगर फट गई थोड़ी सी, चांद नजर आया गुरूब आफ्ताब के बाद ही, मान के 2 मिनट तो गुरूब आफ्ताब के बाद यूं ही अजान में इंतज़ार किया जाता है 2-3 मिनट। लोगों ने 2 मिनट पहले देखा अजान थी, वो लोग भी कह रहे हैं कि बादल छाया हुआ था उफक बिल्कुल साफ न था। अब इन लोगों को मतलब साफ है, कुछ लोगों को बहुत खूबसूरत सरीह झूठ बोलने में भी, जिसको सफ़ेद झूठ कहते हैं, लज्जत मिलती है। खुद उन्होंने नमाज पढ़ी और नमाज के पढ़ने के बाद वहाँ जाकर के एक दूसरे शहर में उन्होंने ये कहा कि हमने रोज़ा रखा और हमने दूसरे दिन ईद मनाई। समझ गया, उफक बिल्कुल साफ था। ये एक साथ गवाही देने वाले यही के और थे, उनका भी नाम कुछ व्हाट्सएप वगैरह पर आया कि उन्होंने रोज़ा रखा और दूसरे दिन उन्होंने मनकापुर में जाकर कुछ लोगों को बुला बुला के नमाज पढ़ी। ये सामने है मनकापुर। उन्होंने ये भी कहा कि मैंने रोज़ा रखा था, और ठीक उसी रोज दोपहर के वक्त मौलाना रिजवान साहब के मकान के सामने जो पान की दुकान है वहाँ पर खड़े होकर पंच मारे थे। इतना ज़बरदस्त रोज़ा रखा था कि पान चबाने से भी नहीं टूटा। हाँ, तो अब ऐसे सच्चे लोगों की शहादत जो मुफ्ती कबूल करता है, अब उस है? तो ये वही है, गर हमी मकतबो हमी मुल्ला कारे तिफला तमाम खाहज। अल्लाह ताला फजल फरमाए। दोरा जी का वाक्य आपने सुनाया जी, उन्होंने अपने हिसाब की 29 और हमारे हिसाब की 30 तारीख को, जो धोरा जी वालों ने, बहुत से लोगों ने चांद देखा था, तकरीबन 15 लोगों ने चांद देखा। इन्होंने फोन से सब बयान लिया तो इनका बयान ये नशर हुआ कि 5 शहादतें मुझको मिली और निसाब शहादत का पूरा ना हो सका, इसलिए चांद का कोई फैसला नहीं किया। 5 शहादत मिल गई, इसमें ये जुजिया भी है उनका कि 5 शहादत मतला साफ था कि वो कैसा था, ये जिक्र है मतला साफ था वहाँ मतला साफ है ठीक, चलिए वहाँ मतला साफ था। 5 शहादत का कोर्स नहीं पूरा हुआ, उनको कहना चाहिए था कि ये शहादत सफाए मतला की वजह से काबिले कबूल न थी। तो बहरहाल जो कुछ भी हो, अल्लाह तबारक व ताला रहम फरमाए। और ताज्जुब है कि वो फतवा देते हैं इस बात का कि टेलीफोन पर एक तरफ मर्द हो एक तरफ औरत, और 2 गवाह किसी एक तरफ हों, तो ईजाब कबूल निकाह
करने से ये निकाह नहीं होगा। ज़रूरत है शायदैन का हुजूरे मजलिस निकाह जिस जगह इजाब और कबूल हो रहा है उस जगह दोनों गवाह मौजूद हैं और ये निकाह ना होगा। ठीक है, हम भी इस पे कायल हैं, निकाह ना होगा। मगर यह कैसी शहादत है कि अगर टेलीफोन से आवे तो शहादत कबूल चांद की, और अगर वो टेलीफोन की शहादत आ जाए निकाह के बारे में तो बिल्कुल चौपट। ये ज़रा सा दोनों रुख पर गौर कीजिएगा, यानी नाकह और मनकूह दोनों का, हाँ इधर गवाह हो या उधर हो। बहरहाल आपसे मुझे अर्ज करना है कि हुजूर सदुशरिया ने अपने तमाम बच्चों को और बच्चियों को तहसीले इल्मे दीन में लगाया, ये एक बड़ा अहम काम, और किसी को जनरल लाइन में पढ़ने के लिए नहीं भेजा। समझ गए आप, उनमें से मैं भी एक हूँ और मुझसे बड़े जितने थे सबका यही हाल, और मुझसे छोटे तो ये मौलाना बहाउल मुस्तफ़ा साहब उस वक्त शायद सिपारा वगैरह पढ़ते रहे हों, और मौलाना सनाउल मुस्तफ़ा साहब कुरान शरीफ वगैरह पढ़ते रहे होंगे, और मैं उस वक्त अब्बा जी की तवज्जो से और उनके करम से मैं फारसी की किताबें पढ़ता था, और वही खुद पढ़ाते थे। फारसी अव्वल पूरी पढ़ाई, फारसी दोम खुद पूरी पढ़ाई, आपने उसका मंजूम और मंसूर दोनों इस तरह से वो भी, फिर उसके बाद गुलिस्तां बोस्तां के असबाक, और उसी बीच में फिर नहमीर मीज़ान मुनशाइब, ये सब तालीम दी अल्हम्दुलिल्लाह। इस तरह मैं बहुत दूर का सही मगर हूँ तो शागिर्द सदुशरिया का, एक नालायक फर्जंद भी हूँ और सदुशरिया का एक नालायक शागिर्द भी। उनकी ख़ास तवज्जो थी मेरे ऊपर और पिटाई भी खूब करते थे। मीज़ान मुनशाइब गालबन एक महीने या सवा महीने में दोनों किताबें ख़त्म कराईं, मगर पढ़ाने में पता नहीं दो घंटे या तीन घंटे कितने लगते थे। जितने मुनशाइब में मसदर जिक्र किए, जैसे बाब नसर में अद्दुखूलो अलकतलो अलफतलो, ये इस तरह सब की सरफ़ सगीर सरफ़ कबीर करनी पड़ती थी, हाँ सरफ़ सगीर और सरफ़ कबीर दोनों ये वो सुनते, यहाँ तक के मुनशाइब के आखिरी बाब तक यही सिलसिला रहा। ये इतनी मेहनत रोज़ के रोज़। बहरहाल अब मैं तालिबे इल्मों से ख़ास तौर से अर्ज़ करूँगा, जब तक के आप अपने आप को घुलाएँ नहीं उस वक्त तक इल्म की तहसील नामुमकिन है, भुलाना पड़ता है। हाँ आँख कमज़ोर हो जाती है, मुझे खूब अच्छी तरह याद है कि मैंने अपने बचपन में दोपहर के वक्त 30 तारीख को दोपहर के वक्त चाँद देखा है, दो मर्तबा कम से कम तो पक्का याद, और मैंने ही अकेले नहीं देखा, सैकड़ों लोगों ने देखा,
एतकाफ़ में थे सदरुशरिया लोग कहें कि ये चाँद कल का है, इसीलिए तो आज दिख रहा है। तो यानी बिल्कुल जवाल के वक्त वो दिखा। तो फरमाया नहीं, ये नहीं। फिकह किताबों में लिखा कि अगर सुबह को भी नज़र आए तो उसी रोज़ का माना जाएगा, वो कल का नहीं माना जाएगा। तो ये तो देर हो चुकी। तो ये हज़रत सदरुशरिया की एहतियात थी। हज़रत मौलाना नज़ीर साहब अली रहमत व रिज़वान यहाँ के एक मशहूर आलिमों में और सूफियों में शुमार होते थे। हज़रत सरकार नूरी मियाँ अली रहमा की बारगाह के फैज़ याफ्ता थे और उन्होंने आपको खिलाफत से नवाजा भी था। तो एक मर्तबा चाँद का मामला आया कि मऊ में हो गया, तो हमारे ताया बड़े अब्बा वो और इनको एतकाफ़ में थे, एतकाफ़ में बुलाया कि आइए मऊ में चांद हो गया है, आप दोनों हजरात जाएं और जिसने चांद देखा है उसको उससे बयान ले लें। ये लोग गए तो देखा कि लोग ईद की नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं, तो बस वहीं पान की दुकान से पान ख़रीदा, पान खा लिया और आ गए। आए कहें कि अरे चांद हो गया हो गया हो गया, लोगों से कह रहे हैं रोज़ा तोड़ो। अब्बा जी के पास गए और कहते हैं एतकाफ़ निकलिए निकलिए निकलिए। तो कहा क्यों निकलूं, पहले बात तो सुन लूं। क्या गवाहों ने कहा, कहे हम लोग गवाह हुआ तो नहीं मिले हमको, लोग ईद पढ़ने जा रहे थे, तो तुम्हारे पास कौन सा सबूत बना, चांद होने का सबूत क्या है, किस बात पर मैं आप लोगों के कहने पर रोज़ा तोड़ूं या एतिकाफ से बाहर निकलूं, किस बात। इतने में उनकी ज़ुबान से, मौलवी नज़ीर साहब की ज़ुबान से ये निकला कि मैं ज़िम्मेदार हूँ। तो फरमाया ठीक है, आप मस्जिद में खड़े हो जाइए और कहिए कि यही शरीयत का हुक्म है और अगर ये शरीयत के ख़िलाफ़ हो तो मैं उसका ज़िम्मेदार हूँ। वो कांपने लगे, वहीं खड़े हो गए, कहने लगे ये तो मैं कह ही नहीं सकता, आप एतकाफ़ में रहिए, मैं कुछ बोल नहीं सकता। ये बड़ी एहतियात फरमाते थे हज़रत सदरुशरिया। बहरहाल वक्त देर से हो चुका है कुल का, अब कुल पढ़ने के लिए हज़रत मौलाना मुफ्ती महमूद अख्तर साहब मुफ्ती आज़म महाराष्ट्र और हज़रत कहाँ क़ारी ग़ुलाम रसूल चलिए थोड़ा थोड़ा आप लोग पढ़ लीजिए, अब ख़त्म किया जाए। तलबा है नहीं कि दस्तारबंदी हो, दो साल की दस्तारबंदी कर्जे में चली गई। किसका Oh, dear.